ناظرین اکرام السلام علیکم انر ویوز پر خوش آمدید ناظرین پیرس میں ایف اے ٹی ایف کا اجلاس ہوا اور جیسا کہ پہلے سے ہی یہ اندازہ تھا پاکستان کو گرے لسٹ سے نہیں نکالا گیا ایف اے ٹی ایف کے پریزیڈنٹ نے اس کا اعلان کرتے ہوئے پاکستان کی جانب سے اب تک لیے گئے اقدامات کی تعریف تو کی لیکن انڈین پروپیگنڈا اپنا کام کر گیا اور ان کے منہ سے یہ نکل ہی گیا کہ پاکستان کو گرے لسٹ میں برقرار رکھنے کی وجوہات کیا بنی ہیں انہوں نے کیا کہا سنیے Pakistan remains under increased monitoring. The Pakistani government has made substantial progress in making its counter-terrorist financing systems stronger and more effective. It has largely addressed 26 out of 27 items on the action plan it first committed to in June 2018. That action plan focused on terrorist financing issues. However, one key action item still needs to be completed, which concerns the investigation and prosecution of senior leaders and commanders of UN-designated terror groups. In addition to this, a separate process has been taking place over the past few years. Back in 2019, the FATF's regional partner, the APG, the Asia Pacific Group, identified a number of serious issues during its assessment of Pakistan's entire anti-money laundering and counter-terrorist financing system. Since then, Pakistan has made improvements. These include clear efforts to raise awareness in the private sector to Pakistan's money laundering risks and to develop and use financial intelligence to build cases. However, Pakistan is still failing to effectively implement the global FATF standards across a number of areas. This means the risks of money laundering remain high, which in turn can fuel corruption and organized crime. That is why the FATF has worked with the Pakistani government to agree on areas that still need to be improved as part of a new action plan that largely focuses on money laundering risks. This includes increasing the number of investigations and prosecutions and making sure that law enforcement agencies cooperate internationally to trace, freeze and confiscate assets. جی ناظرین آپ نے سنا اس پریس کانفرنس میں صحافیوں نے بہت سے سوالات بھی اٹھائے لیکن اس پریس کانفرنس کی خاص بات دو صحافیوں کی جانب سے اٹھائے گئے سوالات تھے میں یہاں ان دو صحافیوں کو خراج تحسین پیش کرنا چاہوں گا جن کا تعلق پاکستانی میڈیا سے بھی نہیں تھا بدقسمتی سے پریس کانفرنس میں موجود پاکستانی میڈیا سے تعلق رکھنے والے صحافیوں نے تو پاکستان کے ساتھ ہو رہی زیادتی پر کوئی بات نہیں کی لیکن ان دو صحافیوں نے کافی حد تک ایف اے ٹی ایف کی منافقانہ پالیسی کو دنیا بھر کے سامنے برہنہ کر دیا ایک سوال گلف نیوز کی رپورٹر مس ثنا جمال کی طرف سے پوچھا گیا سنیے کیا پوچھا گیا اور اس کا جواب کس طرح دیا گیا I would just like to point ہائی لائٹ دس سنس یو سیڈ دیٹ پاکستان ہیز کمپلیٹڈ 26 آف دا 27 ایکشن پلان سو دس اینڈ یو آلسو مینشن دیٹ دس از اے سگنیفیکنٹ پروگرس اینڈ اتھارٹیز آر آلسو کوآرڈینیٹنگ سو ڈونٹ یو تھنک اٹس از کائنڈ آف ڈسکریجنگ یو نو فار دا ادر کنٹریز ہو وانٹ ٹو اسٹرینتھن دیئر فائنینشیل سسٹم دیٹ پاکستان ہیز بین آن دس لسٹ فار 2018 and despite you know unprecedented progress don't you think it gives kind of a wrong message to the other countries who want to work with FATF and strengthen their systems thank you well thank you for that question our rules and procedures are very clear all deficiencies must be addressed and it would be also discouraging if other countries fully address all their action plan items and then got off the list and other countries would got off the list before they have completed all the action items. So the expectation is clear. We treat all countries equal. So many have achieved to complete the whole action plan. And this is our expectation towards the Pakistani government. جی ناظرین آپ نے دیکھا کہ خاتون صحافی نے پوچھا کہ آپ کے کہنے کے مطابق پاکستان نے 27 میں سے 26 پوائنٹس پر قابل قدر پروگرس کی ہے لیکن اس کے باوجود اسے گرے لسٹ میں برقرار رکھنے سے دوسرے ممالک جو فیٹف کی گرے لسٹ سے نکلنے کے لیے اقدامات اٹھا رہے ہیں ان تک ایک مایوسی کا پیغام جائے گا لیکن آپ نے سنا
कि किस डिटाई से एफएटीएफ के प्रेसिडेंट ने इसका क्या जवाब दिया। और एक बहुत ही अहम सवाल सऊदी उर्दू न्यूज़ के रिपोर्टर अब्दुल वसीम अब्बासी की तरफ से पूछा गया, ये भी सुने और इसका क्या जवाब दिया गया, इसको भी आप जरा मुलाहजा कीजिए। My name is Abdul Wasim Abbasi. I work for Saudi Urdu News. Recently, there were incidents of uranium leak and it was open in Indian markets. So if Pakistan is being scrutinized for terror financing, what kind of action plan is planned for India to stop it from nuclear proliferation? Because Pakistan was given action plan on blames of terror financing. Also, there was an Indian mutual evaluation that was pending and because of the COVID. What is the progress on that? Yeah, thank you for that question. I'm aware of the media reports, but I'm not going to comment on something we haven't assessed. The FATF assesses countries' AML, anti-money laundering and counter-terrorism financing frameworks, and comments on the strength of their systems following an assessment. And we have a clear schedule for all our countries. And for COVID-19 reasons, this schedule had been postponed for all the countries where the mutual evaluation is still outstanding in this fourth round of mutual evaluations. And as soon as we see clearer with the COVID-19 situation, it will be rescheduled also for India. So as soon as the COVID-19 situation has improved, we will schedule the start of the mutual evaluation process for India. जी नाज़रीन, आपने सुना, पाकिस्तान से तो ये मुतालबा किया जा रहा है कि हम यूएन की लिस्ट में मौजूद दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाई करने में नाकाम हैं। लेकिन अगर भारत में लोग यूरेनियम फरोख्त करते हुए पकड़े जाएं, अब जाहिर है कि वो यूरेनियम भारत के बाजारों में दिवाली के पटाखे बनाने में तो इस्तेमाल नहीं होना था। लाजमी बात है इसको इंटरनेशनल ब्लैक मार्केट या बराए रास्त दहशतगर्दों को बेचा जाना था। तब भी भारत के मामले में किस तरह लीतो लाल और हीले बहानों से काम लिया जाता है, ये आपने देख ही लिया। अब ये ज़रूर है कि पाकिस्तान पर अमेरिका और बरतानिया का दबाव अफगानिस्तान में अड्डे और दीगर असिस्टेंस के हवाले से अपनी जगह बहरहाल मौजूद है और FATF में इन ममालिक का बहुत असर है। और इससे भी इनकार नहीं किया जा सकता कि पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में बरकरार रखने में सियासी अवामिल बहरहाल कार फरमा हैं। और पाकिस्तान की जानिब से किए जाने वाले इकदाम के बावजूद ये इम्कान पहले से मौजूद था कि पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में ही बरकरार रखा जाएगा। अलबत्ता पाकिस्तान के ब्लैक लिस्ट में आने की बात बिल्कुल दुरुस्त नहीं थी, क्योंकि अब ऐसा भी नहीं कि पाकिस्तान की जानिब से FATF की तकरीबन तमाम शराइत पूरी करने के बावजूद आप तमाम दुनिया की आंखों में धूल झोंक दें। पाकिस्तान ने FATF की शराइत पर बहुत संजीदगी से काम किया है और वो दुनिया को नजर भी आ रहा है। लेकिन पाकिस्तान की अदालतें और कई और दीगर इदारे जैसे नैब वगैरह हकूमत के कंट्रोल में नहीं हैं और हमारा प्रोसिक्यूशन का निज़ाम तो वैसे ही बड़े बड़े मगरमच्छों को सजा दिलवाने में हमेशा ही नाकाम नजर आता है। इन मुश्किलात की वजह से हकूमत को मनी लॉन्ड्रिंग और दीगर मुकदमात को मंतकी अंजाम तक पहुंचाने में एक दुश्वारी तो ज़रूर पेश आ रही है। और जहां तक ओपोजिशन का ताल्लुक है, उन्होंने तो कोई ऐसा कानून बनाने या कोई ऐसा काम होने नहीं देना जिससे उनकी अपनी गर्दन शिकंजे में आ जाए। लेकिन यहाँ अब काम शुरू होता है हमारे सफारतकारों का, और ख़ासकर जो बरतानिया, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा और यूरोप में बैठे हैं, जिनकी कहने को रोज़ाना इन मुल्कों के मुख्तलिफ इदारों के ऑफिशल से मीटिंग्स की मोटी मोटी फाइल्स फॉरेन ऑफिस में भेजी जाती हैं। उनसे मेरी गुजारिश होगी कि खुदारा इन मुल्कों में आपको पता है कि किन किन सियासतदानों, ब्यूरोक्रेट्स, जर्नैलों, जजों की जायदादें और बैंक अकाउंट्स मौजूद हैं। इन ऑफिशल्स को इन मीटिंग में बताएं कि यही इसी मनी लॉन्ड्रिंग से बनाए गए असासे हैं जिनकी वजह से आज पाकिस्तान ग्रे लिस्ट में है। पहले आप इन पर तो कार्रवाई करें और पाकिस्तान के गरीब अवाम का लूटा हुआ पैसा रियासत पाकिस्तान को वापस दिलवाएं। इसके साथ साथ इन ममालिक और दीगर और जिन ममालिक से पाकिस्तान के बारे में झूठा और जाली प्रोपेगंडा
सोशल मीडिया या दीगर जराय से फैलाया जाता है उसको रोकना भी तो इन्हीं का काम है, लेकिन शायद हमारे ये सफारतकार अपने लोगों में बैठकर तो अरस्तू और अफलातून बन जाते हैं, लेकिन जहां इनकी सफारतकारी चाहिए होती है, जिसके लिए रियासत पाकिस्तान अरबों रुपया इनकी तनख्वाहों और मराहत पर खर्च करती है, वहां इनसे कोई काबिल कदर काम होता दिखाई नहीं देता। आजकल तो वैसे ही जब कोई बात करो तो तमाम मलबा कोरोना पर डाल दिया जाता है कि क्या करें, तमाम इदारे और वजारतें तो बंद हैं, किससे बात करें। नहीं जनाब, ये छुट्टियां और इदारों के बंद होने का काम सिर्फ हमारे मुल्क में होता है। तरक्की याफ्ता और तालीम याफ्ता कौमें इन्हीं डिजास्टर्स में से अपने लिए अपॉर्चुनिटीज निकाल लेती हैं। जहां ये लोग कोरोना की वबा के दौरान अपने अगले कई सालों के लिए पॉलिसीज और लाया अमल बना रहे होते हैं, हमारे सफारतकार अम्बेसीज की अमारात में घास काटते दिखाई देते हैं। अब मुझे ये नहीं मालूम कि ये घास काटना किसी ऐसी हिकमत अमली का हिस्सा तो नहीं, जैसे भुट्टो साहब ने कभी कहा था कि घास खा लेंगे मगर एटम बम जरूर बनाएंगे। यहाँ पर एक बात जरूर कहता चलूं कि ऐसा भी हरगिज नहीं कि पाकिस्तान से जो मुतालबात किए जा रहे हैं पाकिस्तान का उनमें कोई नुकसान है, बल्कि अगर देखा जाए तो 1-2% को छोड़कर, बल्कि मैं तो कहूँगा कि सब के सब हमारे बेहतर मफाद में ही हैं। हमारे गुज़श्ता हुक्मरान मुल्क लूटने के लिए जिस किस्म की कानून साजी या पॉलिसीज बनाते आए हैं, अब वही हमारे गले में हड्डी की तरह अटकी हुई हैं। ओपोजिशन तनकीद बराए तनकीद के उसूल पर गामजन रहते हुए पाकिस्तान के ग्रे लिस्ट में बरकरार रहने के FATF के फैसले को भी मौजूदा हुकूमत की नाकामी ही बता रही है, जो हमारी मुल्की सियासत की मुनाफ़त का हिस्सा तो है ही, लेकिन यहाँ ये समझना भी ज़रूरी है कि यही ओपोजिशन जब हकूमतों में रही है तो इन ही की गलत पॉलिसीज की वजह से पाकिस्तान कभी ब्लैक लिस्ट, कभी ग्रे लिस्ट, और फिर अब 2018 से यानी PTI की हकूमत में आने से पहले से ग्रे लिस्ट में मौजूद है। मौजूदा हकूमत तो मुसलसल इसमें से मुल्क को निकालने के लिए तगोदो करती नजर आ रही है, लेकिन एक तरफ हमारी ओपोजिशन है जिसके सामने अपना जाती मफाद अपनी पहली तरजीह है, मुल्की मफाद जाए भाड़ में, दूसरी तरफ हमारी सफारतकारी डिफेंसिव और रिएक्शन पर मबनी लाहेमल से बाहर ही नहीं निकलती। जैसे मिसाल के तौर पर अगर कोई मुल्क पाकिस्तान के खिलाफ कोई एक्शन लेता है या कहीं से कोई मनफी बयान आ जाता है, इस पर हमारा फॉरेन ऑफिस रिएक्शन के तौर पर उस पर एक स्टेटमेंट जारी कर देता है, हमारी वजारत इत्तलात और नशरियात इस पर एक तरदीदी बयान जारी कर देती है, अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला, यानी सादा अल्फाज में बस अमल का रद्द अमल, रटे रटाए बयान और स्टेटमेंट देकर हाथ झाड़ लिए जाते हैं। भारत में दहशतगर्दों की ट्रेनिंग कैंप्सों या यूरेनियम की चोरी, हमारे सफारतकार ना तो भारत को दहशतगर्द मुल्क करार दिलवाने के लिए कोई भरपूर सफारतकारी करते नजर आते हैं, और ना हमारी वजारत इत्तलात और हमारा मीडिया ऐसे वाकयात पर भरपूर आवाज उठाता दिखाई देता है। EU क्रॉनिकल्स को ही लीजिए, गुज़श्ता 15 साल से श्रीवास्तव ग्रुप पाकिस्तान के खिलाफ भरपूर प्रोपेगेंडा कर रहा था, अगर इस जाली मुहिम को पकड़ा भी तो EU डिसइंफॉर्मेशन लैब ने, और जब ये सब कुछ सामने आ ही गया था तो होना तो ये चाहिए था कि एक तरफ हमारी पूरी दुनिया में बड़ी बड़ी गाड़ियों में घूमते नजर आते सफारतकार भारत को सफारती सतह पर ना को चने चबवा देते, और दूसरी तरफ हमारा मीडिया और वजारत इत्तलात इसको दुनिया भर में इतना उछालता कि भारत कहीं मुंह दिखाने के काबिल ना रहता। एक तरफ भारत फॉल्स फ्लैग ऑपरेशंस में भारत पाकिस्तान को मुलविस करने में कामयाब नजर आता है, और हम उसके हाजिर सर्विस कमांडर को पकड़ कर भी दुनिया के सामने अपना मुकदमा सही तरह पेश करने से कासिर नजर आते हैं। भारत मुंबई हमलों और पुलवामा के झूठे ड्रामे दुनिया को दिखाकर हमें FATF की कभी ब्लैक और कभी ग्रे लिस्ट में रखने पर कामयाब दिखाई देता है, और हम कुलभूषण यादव हो या बलूचिस्तान के अलहदगी पसंद तंजीमों या MQM की रॉ से फंडिंग और इंडिया में ट्रेनिंग के ठोस सबूत होने के बावजूद अपना मुकदमा दुनिया के सामने पेश करने में नाकाम नजर आते हैं। एक हमसे ये मजाक भी किया जाता है कि जब हम
इंडिया के साथ सफारती महाज पर नाकाम होते हैं तो इंडिया के साथ ट्रैक टू डिप्लोमेसी का ड्रामा शुरू हो जाता है और उसमें ये शर्त लग जाती है कि आपने इंडिया के खिलाफ कोई सख्त बात नहीं करनी। वो शायर ने क्या ही खूब कहा है, ना खुदा ही मिला ना विसाल सनम, ना इधर के रहे ना उधर के रहे। आपके देखने का बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।